दोस्तों आपने हेलमेटों को गाड़ी के नीचे रखकर उनकी मजबूती का अंदाज़ा लगाने की वीडियो तो देखी ही होगी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन क्या कभी आपने सोनी का कैमरा जिसकी कीमत 6 से 7 लाख रुपए के बीच में है, उसको ट्रक के नीचे रखकर तोड़ने की वीडियो नहीं देखी होगी। दोस्तों ये कोई एक्सपेरिमेंट नहीं है, ये हुआ है गलती की वजह से। जैसा कि आप देख सकते हैं, यदि एक कैमरा ट्रक के नीचे आता है तो उसका कुछ ऐसा हाल होता है। और दोस्तों ये नुकसान हुआ है मिस्टर इंडियन हैकर की वीडियो में। फिर भी दोस्तों दिलराज भाई इतने दिलदार आदमी हैं कि उनके चेहरे पर 1% भी दुख नज़र नहीं आया है। दोस्तों इसके बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताएं।